हेलो गाइस, मैं हूं समीर। आज के वीडियो में फिर आज हम क्वेश्चन आंसर से रिलेटेड बात करेंगे कि एचवीएसी के इंटरव्यू में कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जो कि मैंने इससे पहले आपको बताया था कि अगर हम एसी टेक्नीशियन का इंटरव्यू दें तो उसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और अगर हम एचवीएसी का इंटरव्यू देते हैं तो हमसे किस तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो एक चीज़ याद रखें कि किसी भी गल्फ़ के इंटरव्यू में, अगर हम इंडिया से बाहर जाने के लिए इंटरव्यू दे रहे हैं, सऊदी के लिए या दुबई के लिए, कहीं के लिए भी गल्फ़ कंट्री के लिए अगर हम इंटरव्यू देते हैं तो उसमें एसी टेक्नीशियन, एचवीएसी टेक्नीशियन और चिलर टेक्नीशियन 3 ट्रेड होता है। अगर आप एसी टेक्नीशियन का इंटरव्यू देते हैं तो आपसे चिलर से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, पर अगर आप एचवीएसी का इंटरव्यू दे रहे हैं तो हो सकता है कि आपसे चिलर से रिलेटेड भी कुछ सवाल किया जाए। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो कि एचवीएसी से पूछा जाता है वो है व्हाट इज़ एचवीएसी, एचवीएसी क्या है। तो इसका जो सही आंसर है वो है, जो फुल फॉर्म है वो है हीटिंग, वेंटिलेशन और एंड एयर कंडीशनिंग। हीट को वेंटिलेट करना मतलब कि गर्मी को बाहर निकालना, और जो रूम का एयर होता है उसके कंडीशन को चेंज करना मतलब कि जो रूम का हवा है उसको ठंडा करना। हीट वेंटिलेट मतलब कि रूम के हवा को, जो रूम का जो गर्मी को बाहर निकालना और हवा की कंडीशन को चेंज करना, हीटिंग, वेंटिलेशन एंड एयर कंडीशनिंग। सेकंड क्वेश्चन है कि चिलर से रिलेटेड अगर आपसे पूछ लिया जाए कि चिलर पे काम आप किए हैं या नहीं किए हैं। अगर आप एचवीएसी का इंटरव्यू दे रहे हैं तो नॉर्मली आपसे पैकेज एसी से रिलेटेड पूछा जाएगा, पैकेज एसी क्या है, या वीआरएफ क्या है, वीआरवी क्या है। तो अगर पैकेज एसी से पूछा जाए तो पैकेज एसी एक कमर्शियल यूज़ है जो कि हम डोमेस्टिक में यूज़ नहीं करते हैं। कमर्शियल यूज़ है किसी बड़े ऑफिस वगैरह में या मॉल में, इन सब जगहों पे हम पैकेज एसी यूज़ करते हैं। नॉर्मली जो डोमेस्टिक एसी में आता है वो फ्री स्टैंड एसी, स्प्लिट एसी, विंडो एसी, कैसेट एसी, ये सब एसी हम डोमेस्टिक यूज़ में यूज़ करते हैं। एक है कमर्शियल यूज़ और एक होता है इंडस्ट्रियल यूज़, जिसमें कि हम चिलर वगैरह यूज़ करते हैं। और बड़े पैकेज भी होते हैं जो कि हम इंडस्ट्रियल यूज़ में यूज़ करते हैं। पैकेज एसी जो कि 11 टन, 20 टन, 22 टन के रेंज पे होता है वो हम कमर्शियल यूज़ में लेते हैं, जिसमें कि अगर हमें एक पैकेज एसी से 4 या 5 रूम में एयर सप्लाई करना हो बड़े रूम में, तो उस जगह पे हम पैकेज एसी को यूज़ करते हैं जो कि रन करता है 3 फेज पे। पैकेज एसी को इंस्टॉल करने के लिए हमें एक ओपन स्पेस चाहिए, या किसी बिल्डिंग के सामने का गार्डन एरिया, या फिर उसका रूफ। इस ऐसे 2 जगह पे हम उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। उसे हम किसी भी क्लोज एरिया में नहीं कर सकते, जैसे कि हम चिलर को क्लोज एरिया में कर सकते हैं इंस्टॉल्ड, पर हम एयर कूल्ड सिस्टम को किसी, जैसे कि पैकेज एसी है, उसको हम किसी भी क्लोज एरिया में नहीं कर सकते हैं। एयर कूल्ड में अगर डीएक्स यूनिट है तो हम उसके इंडोर को किसी भी अंदर के एरिया में लगा सकते हैं, और जो उसका आउटडोर होगा कंडेंसर साइड वो हम बाहर की तरफ कर सकते हैं। पर जो पैकेज एसी होगा वो हमेशा ओपन एरिया में ही इंस्टॉल होगा, क्योंकि जो उसका कंडेंसर का जो एयर है, फ्रीऑन है, उसको कंडेंस करने के लिए हमें फ्रेश एयर चाहिए, जो कि बाहर में ही हमें मिल सकता है, किसी रूम के अंदर में वो नहीं हो सकता। क्योंकि फ्रीऑन को कंडेंस करते करते अगर जो रूम का एयर है जहाँ पे अगर हम पैकेज एसी इंस्टॉल करते हैं वो धीरे धीरे उसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा और कंडेंसेशन सही तरीके से नहीं होगा। तो पैकेज एसी है जो कि 3 फेज पे रन करता है। इंस्टॉल करते हैं हम इसे किसी भी ओपन एरिया में, और उसे हम सप्लाई एयर और डक्ट, सप्लाई एयर के लिए और रिटर्न एयर के लिए 2 डक्ट कनेक्ट करते हैं, जिससे कि हम सप्लाई डक्ट और रिटर्न डक्ट कहते हैं। एक डक्ट सप्लाई डक्ट जो कि रूम तक ठंडी हवा को पहुंचाने के लिए होता है, और रिटर्न डक्ट जो कि रूम का जो गर्म हवा है उसे वापस पैकेज एसी तक लाने के लिए होता है। पैकेज एसी और डक्ट, इस 2 चीज़ को हम जोड़ते हैं कैनवास के थ्रू। कैनवास जो कि एक कपड़ा का होता है, जिससे कि हम डक्ट और पैकेज एसी को ज्वाइन करते हैं। हम बीच में कैनवास इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि अगर हम मेटल को डायरेक्ट पैकेज एसी से कनेक्ट करते हैं तो पैकेज एसी जब रन करता है तो वो वाइब्रेट करता है, क्योंकि इसके अंदर ब्लोअर है, मोटर है। सो इन सब चीज़ों का जो वाइब्रेशन होता है वो अगर हम डायरेक्ट पैकेज एसी को डक्ट के साथ कनेक्ट करेंगे तो वो वाइब्रेशन का साउंड रूम तक चला जाएगा। इसलिए हम उसे किसी कपड़े के थ्रू जोड़ते हैं, जिसके हम कैनवास कहते हैं। तो उससे क्या होता है कि अगर पैकेज एसी वाइब्रेट भी करेगा तो वो वाइब्रेशन का जो इफेक्ट है वो डक्ट तक नहीं आएगा, जिससे कि जो साउंड है वो रूम तक नहीं जाएगा, जिसको कि हम कैनवास कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पीएम
व्हाट इज़ पीएम, पीएम क्या है और सीएम क्या है। अगर आप किसी कंपनी में जॉब किए होंगे तो आपको ये पता होगा कि पीएम और सीएम क्या होता है। अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप गल्फ़ में या किसी भी कंट्री में अगर आप जॉब करते हैं, मेंटेनेंस में है, तो इस चीज़ में मेंटेनेंस में आपको एक पीएम करने को ऑप्शन मिलेगा और एक सीएम मिलेगा। पीएम जिसे कि हम कहते हैं प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, और सीएम जो कि होता है करेक्टिव मेंटेनेंस। किसी चीज़ को सही करना करेक्टिव मेंटेनेंस है, और जो पीएम होता है वो प्रिवेंटिव मेंटेनेंस। जैसे कि अब पीएम में क्या क्या होता है और सीएम में क्या क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। अगर हमें एक पैकेज एसी का पीएम करना है तो हम क्या करेंगे। अगर हम पैकेज एसी का पीएम कर रहे हैं तो पहले हम ऊपर एरिया से आ जाएँ, जो डक्ट कनेक्ट है पैकेज एसी से, हम उसके सारे स्क्रू को बोल्ट को चेक करेंगे, सही तरह से टाइट है या नहीं है, एयर लीक है या नहीं है। हो सकता है कि डक्ट से एयर लीक हो जाए, एयर लीकेज चेक करेंगे वो है या नहीं। जो उसका इंसुलेशन है वो सही तरीके से इंसुलेट है या नहीं है, या फिर थोड़ा जो ऊपर में डक्ट वगैरह में अगर डस्ट हो तो उसे हम क्लीन करेंगे। उसके बाद पैकेज एसी को हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद जो अंदर का जो पार्ट होता है उस एरिया को हम क्लीन करेंगे। मतलब कि जब जो मोटर होता है कंडेंसर मोटर, वो जब बाहर का एयर को सक करता है फ्रीऑन को कंडेंस करने के लिए, तो साथ में बहुत सारा डस्ट वगैरह भी कंडेंसर से पास होकर अंदर के एरिया में आ जाता है, जिसको कि हमें क्लीन करना है। कंडेंसर को क्लीन करना है, कंडेंसर वाटर को, जो कंडेंसर कोयल है उसे हम क्लीन करेंगे, इवेपोरेटर के कूलिंग कोयल को हम क्लीन करेंगे, फ़िल्टर क्लीन करेंगे जो कि सप्लाई एरिया में लगा होता है कूलिंग कोयल के सामने। मतलब जो रिटर्न एयर आता है वो फ़िल्टर से पास होने के बाद उसके बाद वो जाता है कूलिंग कोयल के थ्रू वापस ब्लोअर साइड में। तो उस फिल्टर को हम क्लीन करेंगे, कूलिंग कोयल क्लीन करेंगे, कंडेंसर कोयल क्लीन करेंगे, और सभी वायर को हम चेक करेंगे कि सभी वायर प्रॉपर तरीके से कनेक्ट है या नहीं है। क्योंकि अगर वायर कंप्रेसर के साइड पे या कॉन्ट्रैक्टर के साइड पे अगर लूज़ होता है तो वो स्पार्क करेगा, और अगर वायर स्पार्क होगा तो वो कंप्रेसर या फिर कॉन्ट्रैक्टर को ख़राब करेगा। इन सब चीज़ हम चेक करते हैं पीएम के थ्रू। अगर पीएम कर रहे हैं तो पीएम में हम ये सब चीज़ चेक करेंगे। करेक्टिव मेंटेनेंस, करेक्टिव मेंटेनेंस क्या है कि अगर कोई पार्ट्स डैमेज हो गया है और हम उसे रिप्लेस कर रहे हैं तो वो आता है करेक्टिव मेंटेनेंस के अंडर में, कि हम किसी चीज़ को सही कर रहे हैं। मान लीजिए कि अगर जिसमें कि कूलिंग कोयल है, तो कूलिंग कोयल का भी एक लाइफ होता है। कूलिंग कोयल अगर हम हमेशा 3 मंथ पे या 1.5 मंथ पे या 1 मंथ पे अगर हम उसे किसी भी केमिकल से क्लीन करते हैं तो वो धीरे धीरे ख़राब हो जाता है। जो उसका फिन्स होता है वो फिन्स ख़राब हो जाता है, जिससे कि एयर का जो फ्लो है वो सही तरीके से नहीं होता है। तो अगर हम उस कूलिंग कोयल को भी चेंज कर रहे हैं तो वो आता है सीएम के अंडर में। या फिर अगर हम कंडेंसर को चेंज कर रहे हैं, जैसे कि अगर आप किसी कंपनी में काम करेंगे तो कोई पैकेज ऐसी लगा होता है, तो 5 साल या फिर 10 साल में एक बार उसके पूरे कूलिंग कोयल को और कंडेंसर कोयल को चेंज किया जाता है, जिसे कि हम सीएम कहते हैं, करेक्टिव मेंटेनेंस। या फिर किसी भी पार्ट्स को अगर हम चेंज कर रहे हैं तो वो करेक्टिव मेंटेनेंस में आता है। जैसे कि कंडेंसर फ़ैन होता है, कंडेंसर फ़ैन बहुत बार चलते चलते कमज़ोर हो जाता है और उसमें क्रैक आ जाता है, तो उसे भी अगर हम चेंज कर रहे हैं तो वो भी करेक्टिव मेंटेनेंस है। अब हम बात करते हैं कि अगर हम कहते हैं कि इंटरव्यू में, किसी भी इंटरव्यू में अगर हम ये कहें कि हम चिलर पे वर्क किए हुए हैं, अगर आपसे पूछा जाए कि आपने चिलर पे वर्क किया है या नहीं, तो अगर आप कहते हैं कि अगर आप हाँ चिलर पे वर्क किए हैं तो आपसे चिलर से रिलेटेड भी क्वेश्चन किया जाएगा। पर अगर आप HVAC के इंटरव्यू पे भी है तो भी आपसे HU और FCU के बारे में पूछा जा सकता है, क्योंकि चिलर एक अलग चीज़ है और HU एक सेपरेट होता है जो कि वर्क करता है चिलर के ही पानी से, जो चिल वाटर से, जो चिल वाटर जो आता है चिलर के थ्रू उससे ही वर्क करता है। पर HU एक सेपरेट पार्ट है और चिलर एक सेपरेट पार्ट है। HU और चिलर एक दूसरे से कनेक्टेड है सिर्फ वाटर के थ्रू, जो कि चिल्ड वाटर चिलर से निकलकर HU पे सप्लाई होता है और HU उस पानी के थ्रू रूम को ठंडा करता है। मतलब कि हम इसे सेकेंडरी फ्रीऑन कह सकते हैं। फर्स्ट जैसे कि प्राइमरी फ्रीऑन, स्प्लिट AC या विंडो AC या पैकेज AC, इसमें
प्राइमरी रेफ्रिजरेंट क्या है? जो प्राइमरी रेफ्रिजरेंट है फ्रीऑन, जिसमें कि हम किसी भी वाटर का यूज़ नहीं करते हैं रूम को ठंडा करने के लिए, तो हम उसे प्राइमरी रेफ्रिजरेंट कहते हैं, जो कि है फ्रीऑन। कोई भी फ्रीऑन हो, R22 हो या 32 हो या 410 हो, 407 हो, 143A हो, कुछ भी हो, ये एक प्राइमरी रेफ्रिजरेंट है, जिससे कि हम डायरेक्ट जो एयर सप्लाई होता है, जो रूम का एयर है, वो जब कूलिंग कोयल से पास करता है तो वो ठंडा होकर वापस रूम में आता है। तो वो ठंडा किस तरह से होता है? फ्रीऑन के थ्रू, जो कि ठंडा फ्रीऑन कूलिंग कोयल पे रन करता है, उसके थ्रू हवा ठंडा होता है और रूम तक सप्लाई होता है। पर जहाँ पर हम सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट यूज़ कर रहे हैं, मतलब कि पानी, सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट होता है पानी, जिसमें कि हम फ्रीऑन के द्वारा ठंडा करते हैं पानी को, और पानी के द्वारा हम ठंडा करते हैं रूम को। जैसे कि चिलर है, चिलर में हम पहले फ्रीऑन के द्वारा पानी को ठंडा करेंगे और उस पानी को हम सप्लाई करेंगे किसी भी एरिया में, चाहे वहाँ से वो 100 मीटर या 200 मीटर की दूरी पे हो, चाहे कहीं पे भी हो, उस पानी को हम सप्लाई करेंगे AHU में, और AHU में एज अ सेकेंड रेफ्रिजरेंट हम उसको यूज़ करेंगे। और AHU भी एक इंडोर की तरह ही होता है, जैसे कि चाहे वो स्प्लिट AC का इंडोर हो, चाहे किसी भी AC का इंडोर हो, उस तरह पे हम AHU को यूज़ करते हैं। पर AHU का साइज़ बड़ा होता है, जिससे कि हम 10, 12, 20 रूम तक एयर को सप्लाई कर सकते हैं ठंडा कर कर। तो जो वाटर है वो एक सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट के तौर पे वर्क करता है AHU पे। ये AHU का डिफिनेशन हो गया कि AHU किस तरह से वर्क करेगा। AHU में क्या क्या पार्ट होता है? AHU में 4 पार्ट है। पहला फिल्टर, कूलिंग कोयल, ब्लोअर और डैम्पर। जो उसका बैक सबसे जो पहला पार्ट होता है, अगर हम उसके पीछे के एरिया से शुरू करें तो पहले हम यूज़ करते हैं फ़िल्टर। जो रिटर्न एयर आएगा वो क्रॉस करेगा पहले फ़िल्टर सेक्शन को, फ़िल्टर सेक्शन के बाद वो आएगा कूलिंग कोयल पे, कूलिंग कोयल को पास करने के बाद वो आएगा ब्लोअर सेक्शन पे, और ब्लोअर के बाद वो जाएगा डैम्पर सेक्शन पे। मतलब कि जो ब्लोअर है, जब वो ब्लोअर रन करता है तो वो रूम से रिटर्न एयर को खींचता है AHU के तरफ, और वो हवा पहले फ़िल्टर से साफ़ होने के बाद कूलिंग कोयल पे आता है, और कूलिंग कोयल से हवा ठंडा होने के बाद ब्लोअर सेक्शन पे जाके ब्लोअर के आगे डैम्पर लगा होता है, और डैम्पर के बाद वो डक्ट के थ्रू चला जाता है किसी भी रूम पे। तो ये AHU का वर्किंग प्रिंसिपल है कि AHU किस तरह से काम करता है। अब अगर हम बात करें कि FCU क्या है, फैन कोयल यूनिट। AHU पे आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि AHU और FAHU क्या है। तो FAHU होता है फ्रेश एयर हैंडलिंग यूनिट। फ्रेश एयर हैंडलिंग यूनिट पे हम सिर्फ फ्रेश एयर को ही सप्लाई करते हैं। जैसे कि अगर हॉस्पिटल वगैरह है, तो हॉस्पिटल में जो हम चाहे किसी भी साइज़ का AHU हो या फिर फ़ैन कोयल हो, उसमें हम जो रूम का एयर है जो उसको हम रिटर्न नहीं लेते हैं, वो एयर को हम एग्जॉस्ट कर देते हैं, और सिर्फ फ्रेश एयर को ही हम रूम में सप्लाई करते हैं। क्योंकि हॉस्पिटल में बहुत सारा मरीज़ हो, चाहे कुछ भी हो, उसमें बहुत सारा बैक्टीरिया हो जाता है, जो कि किसी भी आदमी के लिए आदमी को नुकसान कर सकता है। इसलिए हम उसमें सिर्फ फ्रेश एयर ही सप्लाई करते हैं, जो कि होता है FAHU फ्रेश एयर हैंडलिंग यूनिट। अब बात करते हैं FCU क्या है। FCU फैन कोयल यूनिट, जो कि एक AHU के तरह ही वर्क करता है, वो भी वर्क करता है चिल वाटर पे ही, और बस उसका जो साइज़ है वो डिफरेंस होता है AHU से। AHU बड़ा होता है और जो फैन कोयल है वो छोटा होता है, जिसको कि हम सीलिंग पे कनेक्ट करते हैं। सीलिंग पे 4 माउंटेड रॉड के थ्रू हम उसे हैंग करते हैं, जो कि रूम तक एयर को सप्लाई करता है, चाहे एक रूम हो या फिर 2 रूम हो, वो रूम पे एयर को सप्लाई करता है। वर्किंग प्रिंसिपल दोनों का सेम है। पहले फ़िल्टर सेक्शन पे आएगा, फिर कूलिंग कोयल सेक्शन पे, फिर ब्लोअर सेक्शन पे, और फिर सामने चाहे वो डक्ट कनेक्ट हो या डक्ट नहीं कनेक्ट हो, डायरेक्ट रूम पे एयर सप्लाई हो, तो वो इस तरह से रूम पे एयर को सप्लाई करेगा। उसके बाद जो क्वेश्चन है, ब्लोअर रन कर रहा है पर रूम पे जो एयर है वो नहीं मिल रहा। मतलब हम आँख से देख सकते हैं कि ब्लोअर रनिंग है पर हमें एयर सप्लाई नहीं मिल रहा है। मैं बात कर रहा हूँ पैकेज AC का। तो इस पर क्या प्रॉब्लम हो सकता है कि ब्लोअर रनिंग है पर रूम में एयर सप्लाई नहीं है। तो सबसे पहले हमें ब्लोअर का फिन्स देखना है
कि ब्लोअर का जो ब्लेड है वो टूटा है या नहीं टूटा है। अगर नहीं तो हमें जो ब्लोअर का इनलेट सेक्शन होता है, साइड से ब्लोअर का इनलेट सेक्शन होता है और सामने से ब्लोअर का आउटलेट सेक्शन होता है। साइड जो जहाँ पे शाफ्ट होता है उस जगह से एयर सक होता है और जो बाहर का एरिया होता है, ऊपर का एरिया, उस जगह से एयर सप्लाई होता है। तो हमें चेक करना है ब्लोअर का रोटेशन सही है या नहीं है। अगर ब्लोअर का रोटेशन सही नहीं होगा तो वो एयर को सक नहीं करेगा और सप्लाई नहीं करेगा। अगर इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो हम मोटर का जो फेस होता है, 3 फेस अगर मोटर है तो उसमें से हम 2 फेस को इंटरचेंज करेंगे। जैसे कि RYB है तो येलो और ब्लू को हम इंटरचेंज करेंगे। येलो को ब्लू के जगह पे कनेक्ट कर देंगे और ब्लू को येलो के जगह पे कनेक्ट कर देंगे। तो जो मोटर का रोटेशन है वो चेंज हो जाएगा और जो एयर का जो प्रॉब्लम है वो सही हो जाएगा, अगर इस तरह का प्रॉब्लम होता है तो। उसके बाद हम बात करें कि चिल वाटर जो होता है वो कितना डिग्री सेंटीग्रेड सप्लाई किया जाता है HU में और कितना डिग्री टेम्परेचर रिटर्न जाता है चिलर में। तो चिलर का जो सप्लाई वाटर टेम्परेचर है वो होता है 7 डिग्री और जो रिटर्न होता है वो होता है 11 या 12 डिग्री, जिसको कि हम डेल्टा टी कहते हैं। डेल्टा टेम्परेचर के सप्लाई टेम्परेचर और रिटर्न टेम्परेचर का जो बीच का गैप है, जैसे कि 7 डिग्री सप्लाई और 12 डिग्री रिटर्न, तो जो 5 डिग्री है ये 5 डिग्री डेल्टा टी हम इसे कह सकते हैं कि 5 डिग्री डेल्टा टी है, जो कि दोनों सप्लाई और रिटर्न का बीच का टेम्परेचर डिफरेंस है। अब हम बात करें कि VAV क्या है, व्हाट इज़ VAV। VAV का फुल फॉर्म है वेरिएबल एयर वॉल्यूम। एयर को हम अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं, जो कि हम यूज़ करते हैं DX यूनिट पे या फिर पैकेज यूनिट पे। अगर हम DX या फिर पैकेज का बात करें तो बहुत सारे जगह पे यूज़ होता है। हम इसे HU पे भी यूज़ कर सकते हैं या फिर पैकेज पे भी और DX यूनिट पे भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी AC सप्लाई कर रहा है एयर को डक्ट के थ्रू, तो उस जगह पे हम इसको यूज़ करते हैं। ये कनेक्ट कहाँ पे होता है, जैसे कि मान लीजिए एक DX यूनिट है और उसका जो एयर सप्लाई है वो 4 रूम में एयर को सप्लाई कर रहा है, तो हम चारों रूम के डक्ट में इस VAV को यूज़ करते हैं, वेरिएबल एयर वॉल्यूम को। क्योंकि किसी रूम पे अगर जो लोग हैं उसको टेम्परेचर चाहिए 22 डिग्री, या जो दूसरे रूम पे है उसे 20 डिग्री चाहिए, या किसी को 18 डिग्री चाहिए, तो इसमें हम क्या करते हैं, जो AC है, जो पैकेज AC है या फिर DX यूनिट है, जो उसका मेन थर्मोस्टेट है उसको हम पूरे डाउन पे रखते हैं। चाहे वो 17 डिग्री हो या 16 डिग्री हो, हम उसे उतने पे रखते हैं। और जो VAV है, वेरिएबल एयर वॉल्यूम, उसको हम फिक्स करते हैं हर रूम के सप्लाई एयर डक्ट में, जो कि कनेक्टेड होता है एक 24 वोल्ट रिमोट से, जो कि अभी आप देख सकते हैं ये रिमोट भी है और ये थर्मोस्टेट भी है, जो कि रूम का टेम्परेचर को सेंस कर VAV को क्लोज़ करता है या फिर ओपन करता है, जिसमें कि एक मोटराइज बल्ब होता है कि जब अगर रूम का जो टेम्परेचर है, अगर वो रूम का टेम्परेचर आ जाए तो वो VAV को क्लोज़ करेगा, और रूम का टेम्परेचर जैसे ही कम होगा तो वो VAV को ओपन करेगा टेम्परेचर सेंस करने के बाद। तो ये बात हो गया VAV का। उसके बाद हम बात करते हैं कूलिंग टावर। हाउ मैनी टाइप्स ऑफ कूलिंग टावर। कूलिंग टावर कितने तरह का होता है, तो कूलिंग टावर 3 तरह का होता है, नेचुरल ड्राफ्ट, इंड्यूस्ड ड्राफ्ट और फोर्स ड्राफ्ट। इंड्यूस्ड ड्राफ्ट और फोर्स ड्राफ्ट ये मैकेनिकल कूलिंग टावर में आता है, और नेचुरल ड्राफ्ट जो कि एक नेचुरल कूलिंग टावर है, जिसमें कि हम किसी भी मोटर, मतलब कि हम किसी भी मैकेनिकल पार्ट का यूज़ नहीं करते हैं कि कूलिंग टावर के पानी को ठंडा करने के लिए। हम इसमें सिर्फ जो नेचुरल बाहर का एयर है उससे ही हम पानी को ठंडा करते हैं, और वुड के द्वारा, मतलब पानी को स्प्रे करते हैं वुड पे, और वो पानी जब वुड पे स्प्रे होता है और जब पानी वुड पे रुकते हुए धीरे धीरे नीचे आता है तो पानी का टेम्परेचर कम हो जाता है। और जो इंड्यूस्ड ड्राफ्ट है और फोर्स ड्राफ्ट है, इसमें हम मोटर और एक फ़ैन का यूज़ करते हैं एयर को सक करने के लिए और पानी को ठंडा करने के लिए। तो 3 तरह का कूलिंग टावर होता है। तो आज के वीडियो पे बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि मेरे आगे आने वाली हर वीडियो की अपडेट आप तक ज़रूर पहुँचे। और
अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे नीचे कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू।